इमेजिन कीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तरफ देखकर मुस्कुरा रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि आपने एक छोटी सी दुआ पढ़ ली और उसे पढ़ने के साथ साथ लोगों तक शेयर भी कर दिया। आपने लोगों को अपनी जबान से पढ़वाया, चाहे किसी भी तरीके से पढ़वाया हो, लेकिन उससे पहले कमेंट में माशाअल्लाह जरूर लिखो ताकि आपको डबल सवाब मिले। अब वो छोटा सा अमल क्या है, आप बस इतना पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद। ये छोटे से अल्फाज हैं, लेकिन जब ये दुरूद पाक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचेंगे तो इंशाअल्लाह वो आपकी तरफ देखकर मुस्कुराएंगे। तो शेयर कीजिए अपने उस मुसलमान दोस्त को जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है।